बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। अवीवर्स महूराना ज़ैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज की वीडियो है सवालात से मुतल्लक, बकरी फार्मिंग से मुतल्लका सवालात जो हैं उनके ऊपर ये वीडियो कैप्चर करेंगे। तो सबसे पहला सवाल है, भाई ने पूछा है कि अगर बकरी को गलत इंजेक्शन लग जाए तो कैसे पता चलेगा। अब मैं ये सवाल समझ नहीं पाया प्रॉपर तौर पे, तो मैं दोनों तरीक़ों से जवाब दे देता हूँ। ये भी माइंड में आ रहा है कि उन्होंने शायद ये पूछा हो कि मेडिसिन अगर गलत लगा दें, या ये हो जाए कि इंजेक्शन जब हमने इंजेक्ट किया है तो वो सही जगह पे लगे ना, यानी हम मसल में लगाते हैं तो बाद दफ़ा इंजेक्शन रुक जाता है, तो रुकने से वहाँ पे गिल्टी सी बन जाती है। तो वो कोशिश करनी चाहिए कि मसल वाला इंजेक्शन जो है उसे थोड़ा सा उसके बाद थेरापी कर देनी चाहिए, थोड़ा सा मल देना चाहिए। और गलत मेडिसिन का तो रिएक्शन भी हो सकता है, उससे भी हमें पता चल सकता है। दूसरा जी, भाई पूछ रहे हैं कि आपने, उस्मान भाई हैं, उस्मान खालिद, कि आपके पास जो नागरी बकरी थी 2 बच्चों वाली, यानी जिसके 2 बच्चे थे, वो आपने क्या सेल कर दी है? बड़े शरारती बच्चे थे। जी बिल्कुल, वो मैंने सेल आउट कर दी है। और वो शरारती भी काफ़ी थे, दोगले से थे, यानी बच्चे जो हैं तो बड़े एक्टिव थे। वो बकरी सेल कर दी है भाई। फिर एक भाई कह रहे हैं कि बकरी के नाड़ुए से ब्लीडिंग हो रही है, उसको कैसे रोक सकते हैं? जुबैर अहमद भाई हैं जी। अच्छा, अब ये जारी बात है कि बकरी उन्होंने लिखा तो बच्चा ही होगा जिसके नाड़ुए से ये हो रहा होगा, तो वो टूटने से होता है। अगर किसी जगह से वो टूट जाए तो आप उसको कोशिश करें कि बांध दें गांठ सी वहाँ से जो है। तो अगर उसको आप बांध देंगे, अगर बिल्कुल जड़ से वो निकल गया है तो फिर पायोडीन होती है, इसको लगा के ज़रा किसी चीज़ से दबा दें, पट्टी टाइप जैसे होता है, तो उससे ये ब्लीडिंग जो है ये रुक जाएगी। फिर एक भाई का सवाल है कि एल्बेंडोजोल का जो एक साशे है उससे जब डिवर्मिंग करनी है तो कितने बच्चों को वो एक साशे देना है? अच्छा, अब आपने 20-25 दिन के बच्चे की डिवर्मिंग करनी है तो आप वो साशे हाफ देंगे जी, एक बच्चे को आधा साशे, यानी एक साशे 2 बच्चों को आप पिलाएंगे। और पिलाने का तरीक़ाकार आपको पता ही है कि आप थोड़े से पानी में उसको हल कर लेंगे, आधा एक बच्चे को पिला देंगे और आधा जो है वो दूसरे बच्चे को पिला देंगे। इसके बाद ये इब्राहिम भाई हैं इस्लामाबाद से, वो कहते हैं कि बकरी है मेरे पास, उसके बाल बड़े घिर रहे हैं और खारज सी है उसके जिस्म के ऊपर। तो मेरा भाई, अगर तो बकरी आपकी गब्बन नहीं है यानी खाली है, तो सबसे पहले उसकी डिवर्मिंग करें और उसे एवरमेक्टिन का इंजेक्शन लगाएं, और हर महीने लगाएं, 2-3 महीने, अगर वो खाली है, गब्बन को नहीं लगाना। दूसरा जो है जी, फर्विसोल प्लस मिनरल है जी, मिनरल मिक्सचर मिलता है, थोड़ा सा कॉस्टली है, फर्विसोल प्लस, वो ले लें। वो जो है वो आप अपने इस जानवर को पिलाएं। और तीसरी चीज़ जो इसके साथ आपने इस्तेमाल करनी है यहाँ पे, ये जी, ये टॉक्सी प्लस, ये सिरप, ये ले लें। ये भी उसको जो है, अपने जानवर को, बड़ी बकरी है तो इसको 15 ml, अगर थोड़ी वेट में कम है तो 10 ml, ये डेली ये भी पिलाएं। इंशाल्लाह ये जो उसकी सिचुएशन है ये ठीक हो जाएगी इससे जो है। इसके बाद फर्स्ट टाइमर बकरी के बारे में भाई पूछ रहे हैं कि 1.5 माह हो गया क्रॉस करवाए हुए, तो गब्बन का कैसे पता चलेगा कि वो कंसीव कर चुकी है या नहीं? अच्छा, मोस्टली तौर पे 1.5 माह में जो फर्स्ट टाइमर है वो थैली सी थोड़ी सी बनाना शुरू कर देती हैं, या फिर उनका बॉडी स्ट्रक्चर देख के वही पता चलेगा, वरना आप 15-20 दिन और इंतज़ार करें। अगर आपके पास करीबी कोई फैसिलिटी मौजूद है अल्ट्रासाउंड की तो सबसे बेहतरीन हल वही है। फिर ये एक ओल्ड वीडियो थी शायद, उसके ऊपर भाई ने, किसी ने पूछा हुआ था कि जो जंतर है, जंतर के मुतल्लिक़ थी कि गाय को खिला सकते हैं? जी बिल्कुल, हमारे यहाँ जो हमारे पास मौजूद हैं हम उनको खिलाते रहे, और बल्कि बड़े शौक़ से खाती हैं। वो भी खिलाते हम थे कुतरा करके, यानी कुतर लेते थे मशीन के अंदर, उसको खिलाते रहे। कोई साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं है। बाज़ जगह पे मनफी प्रोपेगेंडा इसके बारे में किया जाता है, कुछ लोग ये कहते हैं कि नुकसान है, कोई नुकसान नहीं है, हम खिलाते रहें, बल्कि इससे दूध की पैदावार अच्छी हो जाती है। इसके बाद है जी, कह रहे हैं कि भाई कि मेरे पास बकरी है, वो मुंह से येलो कलर का पानी बाहर गिराती रहती है और खाती भी कम है। ये स्टोमिक या लिवर दोनों तरह के इश्यूज़ में इस तरह की प्रॉब्लम होती है। आप जो है हेपागार्ड सिरप इस जानवर को पिलाना शुरू करें, 10 ml डेली जो है। और दूसरा, इसके साथ जो एक टाइम ये 10 ml पिला दिया करें, एक टाइम कॉलिक का सिरप जो है वो 10 ml, इससे इंशाल्लाह जानवर आपका ठीक हो जाएगा। और विटामिन B12 वो 50 ml की एक ले लें, वाइल जो होती है, वो इसको 5 ml डेली लगाएं और वो पूरी लगा दें। 5 ml B12 वो नॉर्मल सी प्राइस में मिल जाएगा आपको, शायद 100 रुपये में मिल जाएगा।
इसके बाद एक भाई कहते हैं कि 7/1/25 को यानी 7 जनवरी 2025 को बकरी क्रॉस हुई थी और 14/2 को यानी 14 फरवरी को तकरीबन जो है वो 1.25 महीने के बाद 40 दिन के बाद जो है मैंने अल्ट्रासाउंड करवाई और उसमें वो बकरी खाली आई है। लेकिन मुझे अभी भी उसके ऊपर इतना यकीन है कि वो गब्बन लग रही है। अब ये मार्च शुरू हो गया है तो गब्बन लग रही है और कह रहे हैं कि मैं क्या करूं। भाई इसका हल ये है कि उसे बकरे में छोड़ दें। अगर तो वो कंसीव उसने ना किया हुआ वो हीट में आ जाएगी और क्रॉस हो जाएगी। अदरवाइज़ अगर पहले की है तो आपको पता चल जाएगा। मिस्टेक हो सकती है जी, बेशक हमने अल्ट्रासाउंड भी करवाई है जो आप कहते हैं, तो ह्यूमन मिस्टेक, ह्यूमन एरर के चांसेस हर जगह पे मौजूद होते हैं। तो आप जो है अपना शक निकालने के लिए बकरा उसमें छोड़ दें, यही हल हो सकता है और हम इसका क्या कर सकते हैं। इसके बाद एक भाई कह रहे हैं कि मेरी बकरी है वो उसको आखिरी महीना स्टार्ट हो गया यानी गब्बन है, प्रेग्नेंट है, तो मैं उसको काली मिर्च देना चाहता हूँ, किस टाइम दूँ, किस वक्त दूँ। तो सबसे बेहतरीन तरीक़ाकार ये होता है जो मैं इस्तेमाल करता हूँ, बाहरी बात है कि मैं वही आपको बताऊँगा कि जब रात का टाइम हो, शाम हो जाए, चारा शारा जानवर खा ले, उसके बाद जो है आप उसको काली मिर्च दें उस टाइम पे। अब देने के तरीक़ाकार 2-3 तरीक़ाकार हैं कि आप पानी में हल करके भी दे सकते हैं या दूध में घी और मिर्च डाल के भी आप दे सकते हैं। दोनों तरीक़ाकार बेस्ट हैं। अगर आप घी देना चाहते हैं तो फिर दूध में दें। इसके बाद एक भाई कह रहे हैं कि बकरी के पाँव में मोच आ गई है, क्या उसका पॉसिबल ट्रीटमेंट है? बकरी गब्बन है, कोई सेफ डोज बताएं। नोमी भाई हैं तो ये जी लॉक्सिन इंजेक्शन सेफ डोज है, आप गब्बन जानवर को लगा सकते हैं जी। लॉक्सिन इंजेक्शन जो है वो आप उसको 4 ml लगा दें सुबह शाम, इंशाल्लाह एक ही दिन में उम्मीद तो है कि वो जानवर ठीक हो जाएगा। अगर थोड़ी बहुत उसको वो पाँव उठा रहा है, और मुझसे मुराद मैं ये समझ रहा हूँ कि वो पाँव नीचे नहीं लगाता, दर्द से फील कर रहा है, आप उसका इस्तेमाल करवाएं, इंशाल्लाह जानवर जो है वो ठीक हो जाएगा। इसके बाद एक भाई कह रहे हैं कि बकरियां कागज़ शापर वगैरह खाती हैं, समन अहमद के नाम से आईडी है, तो इनका क्या हल है? अच्छा, ये कुछ जानवरों को तो आदत होती है मुंह मारने की, ऐसे कोई भी चीज़ आई इस तरह की उसको मुंह मारते रहते हैं, जैसे ये शीट वगैरह है इसको मुंह मारना शुरू कर दिया, ये बकरी को आदत होती है। तो कोशिश करें कि उसके करीब ये चीज़ें ना आएँ। और बाज़ जानवर जो हैं वो शौकिया तौर पे यानी उनमें किसी चीज़ की कमी होती है तो वो इसकी तरफ लपकते हैं, उनके लिए ये है कि हम उनको कैल्शियम पी का सिरप है जी, इंसानी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा आपको, कैल्शियम पी वो आप उसको पिलाएं। उससे जो है वो आपका जानवर जो है वो पिला दें उसको 2-3 बोतल जो हैं डेली बेस के ऊपर 5 ml। अगर छोटा जानवर है, अगर बड़े जानवर हैं तो आप 15 ml, यानी बच्चे इस तरह के हैं तो 5 ml, अगर बड़े हैं तो 15 ml आप वो पिलाएंगे कैल्शियम पी का सिरप। वो उसे 10-15 दिन लगातार पिला दें, उससे इंशाल्लाह अगर वो कैल्शियम की कमी से कर रहे हैं तो ठीक हो जाएंगे। इसके बाद भाई पूछ रहे हैं कि बच्चों की डिवर्मिंग कब करनी है जी, यानी जो छोटे बच्चे हैं। तो भाई 20 दिन के बाद आप डिवर्मिंग कर सकते हैं, बल्कि करें, महीना अगर हो जाए फिर तो लाजमी कर देना, और उसके बाद फिर हर 20 दिन के बाद जब तक वो 3 माह के नहीं हो जाते छोटे बच्चों की डिवर्मिंग लाजमी करें। जब वो 3 माह की एज से क्रॉस कर जाएं फिर आप उनको वक्फा दे सकते हैं 2 माह का, 3 माह का, लेकिन पहले 3 महीने में हर 20 दिन के बाद जो है बच्चों की डिवर्मिंग करते रहें। एल्बेंडोल साशे से करें, नॉर्मल साल्ट से करें। तो ये कुछ सवालात थे जिनके अबाउट जो है ये मैंने वीडियो कैप्चर की है। तो अगर और भी कोई सवालात हों तो आप ज़रूर पूछिएगा, या इसके अलावा कोई भाई जो ये समझता है, हमारा मकसद है फ़ायदा कि बेनिफिट होना चाहिए फार्मर्स का, कि इसके अलावा जो भी सवालात थे इनका कोई पॉसिबल हल किसी के पास है तो वो भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप बता दीजिएगा। वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।